तो शुरुआत कुछ इस तरह से करूँगी कि अंत में कहानी तो सभी बन जाते हैं, अंत में कहानी तो सभी बन जाते हैं, मुझे कविता बनना है, ऐसी कविता जो भुलाई नहीं दोहराई जाए। आदाब पटना, मेरा नाम मनीषा है और मैंने भी कुछ लिखना बहुत पहले ही शुरू किया था, तो मैं सुनाना चाहूँगी। और आई डोंट नो व्हाई आई एम लैकिंग वर्ड्स राइट नाउ। एक बात कहूँगी, मेन इन लव द मोस्ट ब्यूटिफुल क्रिएशन ऑफ गॉड। प्रेम में परा आदमी जो होता है ना, भगवान की वो सबसे खूबसूरत रचना है, ये मैं मानती हूँ। पोएम नहीं कह सकते, मैं ख्याल लिखती हूँ, तो उम्मीद है आपको पसंद आएगी। जरा सुनो तो कि ये जिंदगी तुम्हारे बिना भी खूबसूरत कम न थी, कि ये जिंदगी तुम्हारे बिना भी खूबसूरत कम न थी। फिर तुम आए और नए एहसास लाए, मेरी रूह खिली, एक नई मैं से मैं मिली। तुम संग लम्हे बीते, यादें बनी और उन लम्हों में बीती मेरी पूरी जिंदगी। क्या कहा पूरी? नहीं, पूरी जिंदगी जीनी है अभी और जीनी बाकी है, और बाकी बची जिंदगी को भी दरकार है सिर्फ तुम्हारी। क्योंकि अब जो जिंदगी में तुम न रहे तो जिंदगी भी कहाँ रहेगी, और नहीं रहूंगी मैं भी। तो अब तो तुम्हें पता है ना कि जिंदगी तुम्हारे बिना भी खूबसूरत कम न थी, पर ये जिंदगी तुम्हारे बिना मुकम्मल न थी। एक और पोएम है और ये भी सुनो ना से ही शुरू है, तो आप भी सुनिए। सुनो ना, क्यों इतने उदास हो? क्या कोई नाराजगी है तुम्हें मुझसे, या फिर खुद से ही नाराज हो? कहो ना, अगर गम है कोई सताता तुम्हें तो खुशी मुझसे मांग लो। अगर फिर भी उदासी साथ न छोड़े तो सारी हंसी मेरी मांग लो। तुम कीमती नहीं अनमोल हो, ये बात मेरी मान लो। जो खुद की नजर से ना देख सको तो नजर मेरी मांग लो। खुशी से ना तुम डरा करो, खुशी से ना तुम डरा करो, तुम सारी हिम्मत मेरी मांग लो। मैं हंसते हंसते सब दे दूं, तुम मुझसे मुझको मांग लो। सुनो ना, क्यों इतने उदास हो? क्या कोई नाराजगी है तुम्हें मुझसे, या फिर खुद से ही नाराज हो? कहो ना। और जो ये आखिरी पोएम है, ये दिस इज वन ऑफ माय फेवरेट। तो ये सेकंड लास्ट होगी, एक और पोएम मैं बोलूंगी। सो दिस इज वन ऑफ माय फेवरेट, प्लीज सुनिएगा। ये मर्दों के लिए इसीलिए मतलब बहुत एप्ट है ये, मोस्ट ऑफ द मेन हु आर सिटिंग ओवर हियर, सबके लिए, क्योंकि मर्द जो हैं वो फीलिंग्स कभी बयान नहीं कर पाते, राइट? फील करते हैं बट कह नहीं पाते हैं, तो उन्हीं के लिए है कि तू चाहे कड़वा ही बोल पर तू बोल, तू चाहे कड़वा ही बोल पर तू बोल, क्योंकि चुभती तेरी बातें नहीं खामोशी है। तेरी डांट ठंडक देती है जहन तक को, पर तेरा मौन मुझे बहरा करता है। क्योंकि जानती हूं मैं कि जब तू चुप रहता है तब एक सैलाब तेरे अंदर शोर करता रहता है। कोई एक तो हो ऐसा दुनिया में जो दिल की सुने बिना तोल मोल। इसीलिए तू चाहे कड़वा ही बोल पर तू बोल। कह देती हूं मैं सब कुछ तुझसे, हर बार हर दफा खाली कर देती हूं सारा, दिल में जो रखा था भरा। फिर तू क्यों इतना सकुचाता है, गिरह मन के खोल नहीं पाता है? क्यों इतना कतराता है कि मुझसे भी छिपाता है? कोई एक तो हो ऐसा दुनिया में जो दिल की सुने बिना तोल मोल। इसीलिए तू चाहे कड़वा ही बोल
पर तू बोल। एक और ये आखिरी है, ये मैंने इसीलिए लिखा था ना क्योंकि सभी लड़कियों की ये कंप्लेन होती है कि मतलब जब तक तुमने अप्रोच किया था, मैंने जब तक हाँ नहीं बोला था तब तक तुम बहुत आगे पीछे नाचते थे, अब क्या हो गया, अचानक से कहाँ हवा हो गया प्यार तुम्हारा। तो उसी के लिए ये लिखा था, थोड़ा फन वे में ही है। चलो ना एक काम करते हैं, शुरू से हम शुरुआत करते हैं। जी जरूर, आपने बोल दिया, अब मैं नर्वस हो गई, मुझे डायरी ओपन करने दीजिए फिर। ठीक है, जस्ट अ मिनट, मैं कहाँ लिखा था। हाँ, आई फाउंड इट। चलो ना एक काम करते हैं, शुरू से हम शुरुआत करते हैं। तुम बन जाओ ना अजनबी फिर से, चलो हम फिर से आंखें चार करते हैं। चलो ना एक काम करते हैं, शुरू से हम शुरुआत करते हैं। तुम फिर से गुजरो उन्हीं गलियारों से और मैं रम जाऊं फिर से अपनी किताबों में। तुम हो जाओ बेताब फिर से मेरी एक झलक को और मैं बन जाऊं अनजान फिर तुम्हारे इरादों से। फिर से मजा ले हम उस लुका छिपी के खेल का। इसीलिए कह रही हूं कि चलो ना ये काम करते हैं, शुरू से हम शुरुआत करते हैं। जान करके हाले दिल मेरा तुम बहुत इतराने लगे हो, भूल कर तुम उल्फत अपनी अब मुझे ही सताने लगे हो। क्यों अब मुझ पे नहीं पिघलता मन तुम्हारा, खामखा मुझे इतना रुलाने लगे हो। अब भरोसा कहाँ रहा तुम्हें मेरे प्यार पर, मेरे होकर तुम मुझसे ही दूर जाने लगे हो। तुम अनजान ही तो ठीक थे, इसीलिए कह रही हूं कि चलो ना ये काम करते हैं, शुरू से हम शुरुआत करते हैं। तुम बन जाओ ना अजनबी फिर से, चलो हम फिर से आंखें चार करते हैं। चलो ना एक काम करते हैं, शुरू से हम शुरुआत करते हैं। थैंक यू।